घर में कूल हवा और बिजली की बचत दोनों चाहिए तो ये ओरिएंट इलेक्ट्रिक एपेक्स एफएक्स सीलिंग फैन आपके लिए परफेक्ट है। इसका पावरफुल मोटर देता है तेज हवा और रस्ट रेजिस्टेंट बॉडी इसे बनाती है टिकाऊ सालों साल। 20 स्टार रेटेड होने के कारण ये कम बिजली में ज्यादा परफॉर्मेंस देता है, मतलब हाई स्पीड हवा, लो पावर बिल। और जो फैन की कीमत 2,800 रुपए थी, आज वही मिल रहा है सिर्फ 1,099 रुपए में। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, मौका हाथ से जाने मत दीजिए।